بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال أخبرنا ليس عن أخير عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت أول ما بدي به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح ثم حبب إليه الخلاء وكان يخلو بغار حراء. یہ مولانا ایک طویل حدیث ہے, اللہ کرے کہ ہماری یہ دو گھنٹوں کے اندر پوری ہو جائے. حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بدایت وحی اور ابتداء وحی کی پوری کیفیت اور تفصیل اس حدیث کے اندر ہے. تیسری حدیث میں آپ کو یاد بھی ہوگا ابتداء میں جب ترجمۃ الباب کے تحت چھ حدیثیں سات حدیثیں جو نقل کی ہے, میں نے آپ سے آپ کو بتایا کہ صرف ان میں سے یہ تیسری حدیث ہے اس کی مطابقت صراحتاً ہے, باقی روایت کے نہیں ہے. دو روایتیں گزر چکی ہیں اور ہر ایک کی مطابقت بھی آپ کو بتائی گئی ہے, مناسبت بھی بتائی گئی ہے. آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ نبی ابتدائے آفرینش سے لے کر کے یعنی پیدائش سے لے کر کے تخلیق سے لے کر کے فطری طور پر نبی کو یہ کہ توحید سے اور دین سے یہ کہ محبت ہوتی ہے, اور یہ کہ رسوم سے اور کفر و شرک اور معاصی سے فطری طور پر انبیاء کو نفرت ہوتی ہے. حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چالیس سال کے قریب وہ اسی حالت میں رہے. اب وہ کوئی کچھ ذکر و اذکار کچھ چیزیں یہ ہے کہ سابق شریعتوں کے مطابق آپ کرتے ہیں, یا یتفکر فی اللہ سبحانہ و تعالیٰ, اللہ تعالیٰ کے خلق اور تخلیق میں کہ اللہ نے کس طرح کائنات کو پیدا کیا, کچھ مراقبہ فرماتے تھے. باقی مسئلہ یہ ہے کہ کوئی خاص یہ ہے کہ شریعت نہیں تھی کہ جس پر یہ ہے کہ آپ یہ ہے کہ چلیں. چلتے چلتے جب چالیس سال کے قریب آپ ہو گئے تو سب سے پہلے یہ آپ کو اچھے قسم کے خواب رویا صادقہ اور صالحہ وہ نیند کی حالت میں آپ کو خواب آتے رہے, اور یہ خواب بالکل سچے ہی ہوا کرتے تھے. یہ ہوتا ہے جیسے کہ آپ کے سامنے آئے گا, تین قسم کے خواب ہے, ایک رحمانی, ایک نفسانی اور ایک شیطانی. رحمانی خواب کہ اللہ پاک یہ عام بندوں کے لیے عام لوگوں کے لیے ہوتے ہیں, یہ تین قسم کے کہ رحمانی خواب کہ اللہ پاک اپنے بندوں کو کوئی خواب میں دکھائیں, خود اس کی ذات سے متعلق کوئی چیز کہ آپ کے لیے کل پرسوں یا فلاں جگہ جانے میں آپ کے لیے خطرات ہے, اس طرح اللہ اپنے بندوں کو بتاتا ہے اور وہ خواب ہی میں ان کو اشارہ یہ ہے کہ مل جاتا ہے, یا دیگر ان کی ذات سے ہٹ کر کے آئندہ کی کچھ خبریں ان کو بتا دی جائیں, یا کوئی اور مسئلہ خواب کے ذریعے سے, یہ رحمانی خواب ہوتے ہیں. نفسانی خواب میں یہ ہے کہ آپ گھومتے پھرتے جیسے کہ آپ کلفٹن گئے اور آپ طارق روڈ گھومتے رہے, عبداللہ شاہ غازی کے مزار پہ دائیں بائیں آپ نے دجاجات مخلات کو دیکھا, دیکھتے دیکھتے سوچتے سوچتے پھر خواب کے اندر وہی آپ کو نظر آ گئے. یہ اس قسم کی یا اپنے آپ کے خیالات ہیں تو سوچتے سوچتے بعض چیزیں مالدار بنوں گا یہ بنوں گا, پھر خواب کے اندر بھی وہی چیزیں آپ کو نظر آتی, یہ نفسانی خواب. اور شیطانی خواب یہ ہے کہ شیطان کسی کو ڈرائے, اور یہ ہے کہ کچھ اس قسم کے یہ کہ اس کو یہ کہ خواب اس کو دکھائے جن سے ان کو ڈرائے. آدمی جب اعمال میں کمزور ہوتا ہے تو شیطان کا اس طرح یہ کہ حملہ ہوتا ہے. رحمانی, نفسانی اور شیطانی, یہ تین قسم کے خواب عام لوگوں کو تو آتے رہتے ہیں, لیکن انبیاء نبی کا جو خواب ہوتا ہے یہ آپ جسے کہ پڑھیں گے کہ رویا صالحہ اور صادقہ, یہ نبوت کے 46 حصہ ہے یا 70 حصہ ہے, یہ آپ ترمذی جلد ثانی کے اندر یہ ہے کہ پڑھیں گے. بہرحال یہ نبوت کے حصے, ابتدان آپ خواب دیکھتے رہے اور بعد میں پھر اس کے بعد یہ کہ آپ پر وحی کا نزول شروع ہو. یہ خواب بھی مستقل, ان کو بھی وحی کہا گیا ہے, یہ مبادیات وحی ہے. یہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مسئلہ نہیں ہے, باقی جتنے بھی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام گزرے ہیں ان کے ساتھ بھی یہی ہوا. تو یہ خواب جن کو یہاں پر وحی کہا گیا ہے اور یہ بھی مبادیات وحی ہے, تو اس لیے ملحق بالوحی اس کو وحی کا درجہ یہ کہ دیا گیا. لیکن نبوت کے بعد پھر نبی کا خواب وہ تو 100% پھر وحی کا درجہ ہوتا ہے, وہ قطعی ہوتا ہے. باقی تفصیل یہ ہے کہ پوری حدیث کے اندر موجود ہے, اللہ کرے کہ آپ توجہ کریں گے. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال اخبرنا ليس عن اخيل عن ابن شهاب عن عروه بن الزبير عن عائشه ام المؤمنين رضي الله عنها
انہا قالت اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے اول ما بودی ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الوحی، یہاں سے ترجمہ کرو، وحی کی صورتوں میں سب سے پہلے جو نبی سے جس کی ابتدا ہوئی ہے وہ کیا چیز تھی؟ الرؤیا الصالحۃ فی النوم، سچے خواب اور درست خواب فی النوم میں، نیند کی حالت میں، فکان لا یرا رؤیا، آپ کسی قسم کی کوئی خواب دیکھ نہیں پاتے، مگر یہ کہ الا جات، حال یہ کہ الا جات مثل فلق کے صبح، صبح کی سفیدی کی طرح، صبح کی روشنی کی طرح، وہ بالکل یہ کہ سچ ہو کر کے واقع ہو جاتی تھی، ثم حبب الی الخلا، پھر تنہائی آپ کو پسند آ گئی، آپ کے لیے تنہائی کو پسند کیا گیا، اللہ نے تنہائی کو آپ کے لیے پسند کیا، وکان یخلو بغار حرا، غار حرا کے اندر جا کر کے تنہائی اختیار کرتے تھے، فیتحنسو فیہ اللیالی ذوات العدد، راتوں کو گنے چنے راتوں کو آپ اس میں عبادت کیا کرتے تھے، فیتحنسو فیہ، امام زہری کی تفسیر ہے تحنس کا ترجمہ کر دیا وہو التعبد، تو آپ اس طرح پڑھیں گے، فیتحنسو فیہ، غار حرا کے اندر آپ عبادت کرتے تھے، اللیالی ذوات العدد، گنے چنی راتیں آپ عبادت کیا کرتے تھے، یہ تحنس کیا ہے؟ وہو التعبد، فرماتے کہ یہ عبادت ہے، یہ باقی تفصیل بعد میں آگی، قبل ان ینزی الی اہلی، گھر والوں کی طرف لوٹنے سے پہلے پہلے یا گھر والوں کی طرف شوق ہونے سے پہلے پہلے آپ غار کے اندر عبادت کیا کرتے تھے، ویتزودوا لذالک، اس غار کے لیے عبادت کے لیے آپ توشے بھی لے جاتے تھے، توشے بھی اختیار کرتے تھے، ثم یرجو الی خدیجہ، جب توشہ آپ کا ختم ہو جاتا تھا حضرت خدیجہ کے پاس واپس آپ لوٹتے تھے، ویتزودوا لمثلہا، لمثل تلک اللیالی، ان راتوں کے لیے جیسے کہ پہلے آپ نے اٹھایا، اتنے توشہ آپ دوبارہ لے جاتے تھے، حتی جاء المحل حق، یہاں تک کہ آپ کے پاس وہی آ گئی، حق سے مراد وہی ہے، حتی جاء الحق، یہاں تک کہ وہی آپ کے پاس آ گئی، اس حال میں کہ وہ فی غار حرا، آپ غار حرا میں تھے، فجاء الملک، اس کی تفصیل ہے، فجاء الملک، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آ گئے، فقال اقرا، پڑھ لیں، فقال، آپ نے فرمایا، فقل، تو میں نے عرض کیا، میں نے کہا کہ ماں آنا بیکاری، میں تو پڑھا ہوا نہیں، میں پڑھ نہیں سکتا، قال فاخذنی، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت، قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے فرمایا، فاخذنی، جبریل نے مجھے پکڑ لیا، فغتنی، مجھے دبوچا، حتیٰ بلغ منی الجہدو، یہاں تک کہ یہ کہ حتیٰ بلغ منی الجہدو، یہاں تک کہ میری طاقت اپنے انتہا کو پہنچ گئی، یا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، یا آپ کا دبوچنا میری ایک مشقت کے انتہا کو پہنچ گیا، حتیٰ بلغ منی الجہدو، یہاں تک کہ میری طاقت اور میری مشقت انتہا کو پہنچ گئی، اور دوسری صورت عرض کیا، حتیٰ بلغ الغتو، یہاں تک کہ وہ دبوچنا آپ کا مجھ سے، الجہدی جہدی، میری طاقت کی انتہا کو پہنچ گئی، ثم ارسلنی، پھر یہ کہ آپ نے مجھے یہ کہ چھوڑ دیا، فقال، فرمایا کہ اقرا، پڑھ لو، فقل، تو ماں آنا بھی قاری، میں پڑھا ہوا نہیں، پڑھ نہیں سکتا، فاخذنی فغتنی ثانیتا، آپ نے مجھے پکڑ لیا، دوسری مرتبہ آپ نے مجھے دبوچا، فغتنی الغتت ثانیتا، دوسری مرتبہ، حتیٰ بلغ منی الجہدو، یہاں تک کہ مجھ سے میری طاقت اپنی انتہا کو پہنچ گئی، ثم ارسلنی، پھر مجھے چھوڑا، فقال اقرا، فرمانے لگی کہ پڑھ لو، فقل، تو ماں آنا بھی قاری، میں نے عرض کیا کہ میں پڑھا ہوا نہیں، پڑھ نہیں سکتا، قال فاخذنی فغتنی ثالثا، تیسری مرتبہ آپ نے دبوچا، ثم ارسلنی، پھر چھوڑا، فقال اقرا باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم، یہ پانچ آیتیں، فرجع بها، انہی آیتوں کو لے کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، فرجع بها رسول اللہ، حضرت ان آیت کو لے کر کے واپس ہو گئے گھر، اس حال میں کہ یرجف فؤادہ، آپ کا دل یہ کہ پھڑک رہا تھا اور آپ کے دل حرکت کر رہا تھا، فدخل علی خدیجہ بنت خویلد، حضرت خدیجہ بنت خویلد کے پاس یہ کہ تشریف لائے، فقال زملونی، کمبل مجھے اڑھاؤ، کمبل اڑھاؤ، کمبل اڑھاؤ، فزملو، گھر والوں نے کمبل اڑا دیا، حتیٰ ذہب عنہ الرعو، یہاں تک کہ یہ کہ آپ کا خوف یہ کہ ختم ہو گیا، خوف آپ سے چلا گیا، فقال لخدیجہ، تھا آپ نے حضرت خدیجہ سے فرمایا، اس حال میں فرمایا کہ وہ اخبرہا خبرہ، آپ نے اپنی پوری خبر بتا دی، فقال، فرمانے لگے، قال کا مقول، لقد خشیت علی نفسی الموت، میں نے اپنی ذات پر یہ کہ جبریل کے دبانے سے یا اس نزول وحی سے، لقد خشیت علی نفسی الموت،
मुझे मौत का अंदेशा हो गया। फ़कालत खदीजा तो कल्ला, हज़रत खदीजा ने फरमाया कि हरगिज़ नहीं, इस तरह ने वल्लाही मा युख़्ज़िक अल्लाह अबदा, अल्लाह आपको कभी रुसवा नहीं करेंगे। इन्नका लतसिलु रहिमा, आप रिश्तों को जोड़ देते हैं, सिला रहमी करते हैं, रिश्तों को जोड़ देते हैं। व तहमिलु कल्ला नासे, लोगों के बोझों को उठाते, कर्ज़ों के बोझों को उठाते, अपने ऊपर लेते हैं। व तुक्सिबुल मादूम व तक्सिबुल मादूम, और नादार और मादूम किस्म के मरे हुए लोगों को कमाई पे लगा लेते हैं। व तुक्सिबुल मादूम, या मादूम माल लोगों को देते हैं। व तक्सिबुल, ये इंशाअल्लाह बाद में बहस होगी। व तक्री ज़ैफ़, मेहमान नवाज़ी आप करते हैं। व तुईन अला नवाइबिल हक़, और यह है कि इसके नागहानी इतना आफतों पर लोगों की आप मदद किया करते हैं। फ़न तलकत भी खदीजा, तो हज़रत खदीजा लेकर के आपको चली गई। हत्ता अतत भी वरक़त इब्न नौफल इब्न असद इब्न अब्दुल उज़्ज़ा इब्न अम्म खदीजा था, यहाँ तक आप लेकर के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आ गए। वरक़त इब्न नौफल इब्न असद इब्न अब्दुल उज़्ज़ा, जो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के चचाज़ाद भाई है। वकान अमरान तनसर फिल जाहिलियत, ज़माने जाहिलियत में इसने नसरानियत इख्तियार की। वकान यकतुबुल किताब इब्रानिया, और इंजील को लिखा करते थे, तौरात को लिखते थे इब्रानी में। फ़यकतुबु मिनल इंजील बिल इब्रानियत, इंजील को लिखते थे इब्रानी में। माशा अल्लाह, यकतुब जो भी चाहता, अल्लाह जो चाहता लिखना वो लिखते। वकान शेखन कबीरन कद आमिया, और आप बूढ़े आदमी थे, बूढ़े हो गए थे, कद आमिया नाबीना हो गए थे, या नाबीना होने के करीब हो चुके थे। फ़कालत लहू खदीजा, तो हज़रत खदीजा ने आपसे अर्ज़ किया, यबन अम्मे, हज़रत वरक़ा से अर्ज़ किया, यबन अम्मे इस्मा मेरे बिन अखी का, ए मेरे चचाज़ाद भाई अपने भतीजे से सुन लो कि वो क्या फरमा रहे हैं हज़रत रसूल पाक से। फ़क़ाल लहू वरक़ा, तो यबन अखी भतीजा बता दे, माजा तरा आप क्या देख रहे हैं। अखबर हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको खबर मारा, जो कुछ आपने देखा था उसकी हकीकत बता दी। फ़क़ाल लहू वरक़ा, तो हज़रत वरक़ा ने फरमाया, हाज़न नामूसुल्लज़ी, ये वो राजदार है, ये वो राजदार फरिश्ता अल्लज़ी नज़्ज़लल्लाहु अला मूसा, जिसको अल्लाह ने उतारा मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर। या लैतनीफिया, काश कि तेरे नबूवत के दिनों के अंदर जज़ान मैं ये कि एक जवान और ताकतवर आदमी मौजूद होता। या लैतनी अकूनु हय्यन, काश कि मैं ज़िंदा होता। इद युख़रिजुक क़ौमुका, जबकि आपकी कौम कुरैश आपको निकाल देगी मक्के से। फ़क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब मुख़रिजियहुम, क्या वो लोग मुझे निकाल देंगे मक्के से। क़ाल नाम, हज़रत वरक़ा ने फरमाया कि हाँ, लम यअति रजुलुन क़त्तु बिमिस्लिमा तभी ही, कोई भी आदमी लेकर के नहीं आया भी मुसलमा जे तभी उस तौहीद की तरह, जो तौहीद जो आप लेकर के आए, कोई भी नबी लेकर के नहीं आए। इल्ला उदिया, मगर उसके साथ दुश्मनी बरती गई है, उसके साथ दुश्मनी हुई है। वहीं युद्रिकनी जो मुका, अगर तेरे नबूवत का ज़माना मुझे पा ले, और नबूवत के फैलने का ज़माना मुझे पान ले, तो काश कि मैं ज़िंदा होता। अंसुर का नसर मुअज़्ज़रा, मज़बूत किस्म की मदद आपकी कर लेता। सुम्मा लम यंशब वरक़त, फिर हज़रत वरक़ा ज़्यादा देर नहीं रहे, अंतु फ़ीक उनका इंतकाल हो गया। वफ़ा तरल वहियों, और वही सुस्त पड़ गई। क़ाल इब्न शहाबिन, ये आप देखें कि इब्न शहाब ज़ुहरी हज़रत उर्वत इब्न ज़ुबैर से नकल कर रहा है, तो इसका अतफ़ अल्लाह का भला करे उर्वत इब्न ज़ुबैर पर है, समझे, उसी पर। क़ाल इब्न शहाबिन दूसरी सन किस हद तक मुकम्मल नहीं हुआ है, इस वजह से अब हज़रत आयशा के हवाले से इसको नकल किया, अन उर्वत अन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, लेकिन अब यह कि हज़रत जाबिर के हवाले से इस किस्से को मुकम्मल कर रहा है। क़ाल इब्न शहाबिन इब्न शहाब जिस तरह उर्वत इब्न ज़ुबैर से नकल कर रहा है, ऊपर सनद उसी तरह होगी। क़ाल शहाबिन व अखबर ने अबू सलमत इब्न अब्दुर्रहमान, अबू सलमत इब्न अब्दुर्रहमान मुझे बताते कि अन्ना जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी ने बता दिया। क़ाल हज़रत जाबिर फरमाते, वह युहद्दिसुन फ़तरतुल वही, फ़तरतुल वही की फ़तरतुल वही को बयान करते थे हज़रत जाबिर। दूसरी सूरत, क़ाल जाबिर फरमाते, वह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहद्दिसुन फ़तरतुल वही, फ़तरतुल वही के बारे में आप बयान करके। फ़क़ाल आपने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी हदीसी अपनी गुफ्तगू में हदीस में, बेना अना अमशी मैं जा रहा था इस दौरान के समय, तो सोतम मिन समाए आसमान से एक आवाज़ मैंने सुनी, फरफा तो बसरी मैंने अपनी निगाह ऊपर उठा ली, फ़ैदल मलकुल लदीजा अनि बिहरा बस अचानक वो फरिश्ते जो हिरा में मेरे पास गार हिरा में आया था, जालिसुन अला कुर्सी बेन समा इवल अर्द, वो बैठा हुआ था एक कुर्सी पर आसमान और ज़मीन के दरमे में, यह कुर्सी इस तरह लटकी हुई थी। फरोब तो मिनो बस उससे मैंने खौफ ज़दा हो गया, फ़राजा तो मैं वापस हो गया,
गया। फ़कुल तो घर वालों से मैंने कहा ज़म मिलूनी फ़नज़ल अल्लाह ताला, अल्लाह पाक ने फ़तरतुल वहीद 2-2.5 साल के बाद फिर फरमाया कि या अय्युहल मुद्दसिर क़ुम फ़अंज़िर व रब्बक फ़कब्बिर व सियाबक फ़तहिर व रुज़ फ़हजुर युतादी फ़हमियल वहयु। बस वही है कि गर्म हो गई यानी शुरू हो गया। व तताबा लगातार रहे, लगातार ये कि जारी रहा। ताबाऊ अब्दुल्ला इब्न यूसुफ अबू सालिन इलाखरी ए जनदा पुत्र आ मसला आपके सामने आ गया। अब छोटी मोटी बातें होंगी और वो सनद भी आखिर में ताबा हु वो भी रह गया, उसके मुतालिब की गुफ्तगू होगी। वह भी ही खाल हदसना यहय इब्न बुकैरिन, ये यहय इब्न बुकैर हजरत के उस्ताद दादा की तरफ इसकी नस्बत है। अबू ज़करिया इनकी कुनियत है और यहय इब्न अब्दुल्ला इब्न बुकैर, यहय इब्न अब्दुल्ला इब्न बुकैर जैसे अहमद इब्न हम्बल कहते हैं, हालांकि अहमद इब्न मोहम्मद इब्न हम्बल है, तो इमाम अहमद की नस्बत जैसे दादा की तरफ है, हजरत अकदस यहया की नस्बत भी इसी तरह दादा की तरफ होगी। अबू ज़करिया यहय इब्न अब्दुल्ला इब्न बुकैर, अबू ज़करिया यहय इब्न अब्दुल्ला इब्न बुकैर। खाल अखबरन लैस, ये लैस इब्न साद है, मिस्री है, अल्लाह का भला करिए है कि बहुत बड़े फ़कीह है। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का कौल यह है कि अल्लैस अफ़क़हु मिन मालिक, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से भी ये बड़ा फ़कीह है। चुनांचे इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने भी इनसे कई मसाइल मालूम करके अपनी राय से रुजू भी किया है। मशहूर यह है कि हज़रत लैस इब्न साद, लैस इब्न साद मिस्री, अल्लाह का भला करें, मशहूर यह कि यह हनफ़ी थे, मशहूर यह है कि यह हनफ़ी थे, बहुत से लोगों ने इसको हनफ़ी भी लिखा है। और फरमाते हैं कि सालाना इसकी आमदनी कमाई जो है ना 80,000 होती थी, 80,000 दिरहम, लेकिन फिर भी ज़कात इस पर कभी वाजिब नहीं हुई। रोज़ाना 60-70 मिस्कीनों को खाना खिलाते थे। माल तो खूब आता था लेकिन माल टिकता नहीं था कि निसाब पूरा हो जाए और हौला ने हौल उस पर गुजर जाए और वह ज़कात अदा करे, इसकी नौबत कभी आई नहीं। लैस इब्न साद जो मैंने आपसे अर्ज़ कर दिया, लैस इब्न साद अल मिस्री, मिस्री अफ़क़हु मिन अफ़क़हु मिन मालिक इब्न अनस, इमाम मालिक से भी बड़ा फ़कीह को करार दिया। लेकिन याद कर लेना, अब लैस को कौन जानता है, लैस इब्न साद अल मिस्री को, आओ आओ कोई परवाह नहीं, हमारा स्टूडेंट है ना, आ गया कोई मसला नहीं, अच्छी बात है पुत्र। लैस इब्न साद इमाम मालिक से भी बड़े थे, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह भी इनसे मसाइल हल करते थे, लेकिन इमाम मालिक, शाफी, अहमद इब्न हम्बल और अबू हनीफा ये कहाँ पहुँचे, कहते कि यही होता है आदमी की बदकिस्मती कि जब शागिर्द किसी को न मिले तो उसका इल्म दफन हो जाता है। इसको शागिर्द नहीं मिले, पढ़ाया नहीं इसने, दर्स तदरीस नहीं की, इमाम अबू हनीफा को अल्लाह ने शागिर्द अच्छे अच्छे दिए, इसलिए इमाम अबू हनीफा कहाँ पर पहुँचा। मौलाना इब्तदाई से अर्ज़ कर रहा हूँ, ठोकर खाओगे तो मैं भी आप पर लानत करूँगा, समझ शरीफ में है कि नहीं, ठोकर खाओ तो इसके हम जिम्मेदार नहीं हैं, समझे। अल्लाह की बारगाह के अलावा कोई और दरवाज़ा हमारे पास है नहीं, एक अल्लाह की बारगाह है, इसलिए आपसे अर्ज़ किया हर 24 घंटे में 2 रकात नफल भी पढ़ो और चलते फिरते दुरूद का अहतमाम कर लो कि परवरदिगार हमें इल्म नाफ़े भी दे दो और इल्म नाफ़े को फिर उसको काश्तकारी का मौका भी हमें दे दो, हमें ऐसी ज़मीनें दे दो, ऐसे ज़रखेज़ किस्म के सीने हमारे हवाले कर दो कि हम लोगों को पढ़ाएँ, दरस तदरीस करें, समझ शरीर में है कि नहीं। अल्लाह का वास्ता है आपको, अल्लाह का वास्ता है, ये इस पर मेहनत ना करो, समझ शरीर में है कि नहीं, ये जो आपकी मेहनत होती है इस पर और अपने बनाने पर ना, इस पर मेहनत ना करो, जिस चीज़ पर मेहनत की ज़रूरत है उस पर करो। लैस इब्न साद, इमाम औज़ाई, सुफियान सौरी, बड़े बड़े लोग थे मौलाना, बहुत बड़े बड़े लोग थे, लेकिन दर्स तदरीस का मौका मिला नहीं। खाल अखबरन लैस अन उकैल, ये उकैल इब्न खालिद इब्न अकील है, यानी पोता जो है ना उकैल है और दादा है अकील, पोता मुसगर है, दादा मुकब्बर है। उकैल इब्न खालिद, उकैल इब्न खालिद इब्न अकील, ये इंशाल्लाह उकैल कहाँ पढ़ा जाता है, अकील कहाँ पढ़ा जाता है, तिर्मिज़ी में जब हम पहुँचेंगे तो मैं आपसे अर्ज़ करूँगा, वहाँ कुछ ज़ाबिते आपसे अर्ज़ करूँगा, नाराज़ होने की ज़रूरत नहीं। अन इब्न शहाबिन, ये इब्न शहाब अबू बकर मोहम्मद इब्न मुस्लिम इब्न उबैदिल्लाह अशहाब अज़ुहरी, इब्न उबैदिल्लाह शहाब अज़ुहरी, इब्न शहाब ज़ुहरी है, इस पर गुफ्तगू मैं कर चुका हूँ, समझ शरीर में है कि नहीं। अम्र इब्न दीनार जो इनसे उम्र में बड़े हैं, तिर्मिज़ी में आप पढ़ेंगे, फरमाते हैं कि जैसे कि मैंगनी होती है, यानी गोबर और मैंगनी जानवर की, इसकी क्या हैसियत होती है इंसान की निगाह में, फरमाया कि ये इब्न शहाब ज़ुहरी दुनिया की कोई हैसियत इसकी निगाह में नहीं थी। ये कहने की ज़रूरत क्यों पड़ी, कहने की ज़रूरत इसलिए पड़ी
कि इब्ने शहाब ज़ोहरी अक्सर बादशाहों की दरगाहों में जाते थे, जैसे कि हमारे कुछ मौलवी लोग समझे, बादशाहों के दरगाहों में जाते थे, चक्कर लगाते थे, वज़ीर आज़म हाउस का, सदारत हाउस का, वज़ीर दाखिला खारिजा हजरत का मशगला ये था। बहरहाल तो उस पर इब्ने शहाब ज़ोहरी पर इल्ज़ाम आ गया कि जो बादशाहों के पास जाता है, बादशाहों के प्लेट चाटता है, तो दुनिया की चंद टक्के मफाद हासिल करने के लिए करता है, इसलिए इनकी हदीसों का एतबार नहीं होगा। हालांकि ये मुदव्विन हदीस है और जामिउल अहादीस से अहादीस को इसने जमा किया है, तो इसका क्या एतबार होगा। तो उस पर यह है कि अल्लाह का भला करे, अमर इब्ने दीनार कहते हैं कि अल्लाह की कसम ये दुनिया की हैसियत इसकी निगाह में नहीं थी, जैसे कि मैंगनी होती है, गोबर होता है, गोबर और मैंगनी की कोई हैसियत नहीं है, पैसे की हैसियत इसकी निगाह। फिर जाते क्यों थे? फरमाते जाते इसलिए था कि गरीबों के मसाइल में वहाँ तक पहुँचाऊँ, लोगों के मसाइल लेकर के। हर बंदा वज़ीर आज़म के पास, सदर के पास पहुँच नहीं सकता, लोगों के मसाइल लेकर के जाता था और बादशाहों से, वज़ीर दाखिला खारिजा सदर इन हजरात से मसाइल हल कराते थे। इस बुनियाद पर ये हजरत की स्टोरी है जो मैंने आपसे अर्ज़ कर लिया। लेकिन बहरहाल इसमें कोई शक नहीं है कि हजरत जो है ना, जहाँ इदराज करता है, इदराज मुदरज हदीस में कोई हिस्सा डालता है, तो ये नहीं कहता कि ये हिस्सा मेरा है, जैसे कि फ़ैतहन्नसुफ़ी है वह ताब्बुद अल्लयालिय, ये वह ताब्बुदों की वजाहत इसकी है। लेकिन आपको जब तक मौली मंजूर ने नहीं बताया था कि ये इब्ने शहाब ज़ोहरी की वजाहत है, तो आपको कोई पता नहीं चला। इसलिए इसको कहा गया कि खुदा के लिए जब आप हदीस रसूल को बयान करें, तो उसके बाद जब आप हिस्सा कोई वजाहत करें या कुछ कोई नोटिस आपकी हो, उसमें आप वजाहत करें कि यह हदीस रसूल नहीं है। आप अपनी इबारत को हदीस के साथ ऐसे टच करते हैं, इस तरह टच करते हैं कि खुदा की पनाह आप टच करते हैं, तो उससे ऐसे लगता है कि यह हदीस रसूल का कोई हिस्सा है। ये ना करो, कुछ फल बढ़ गया। और एक बात आपसे और भी अर्ज करूँ, मुझे यकीनी बात है कि जब ये मेरी तकरीर ये बाहर जाएगी, तो मुझे लानतें भी भेजी जाएंगी, समझ रही है कि नहीं। एक मसला और भी है, शीनो या ऐनो हा की ताईद ये करता है, अगर खुद शीनो या ऐनो हा में से नहीं है तो शिया नवाज ज़रूर है। इस वजह से सहाबा किराम रिजवान अल्लाह ताला अलैहिम अजमईन पर जितना हमला हुआ है सियासत्ता में, हजरत अकदस मौजूद है। और हमारे यहाँ कानून भी यही है, आपको मालूम भी है कि जब कोई बिदती या कोई साहिब मज़हब, किसी भी मज़हब का कोई आदमी जब अपने मज़हब की ताईद में कोई रिवायत नकल करे, तो वो काबिल कबूल नहीं है। तो इस वजह से कुछ ना कुछ करता है, डंडी मारता है। पिछले साल कुछ ये कि बड़े उलमा मेरे पास आ गए, उन्होंने कहा कि मुस्लिम शरीफ में ऐसे सख्त गालियाँ हज़रत अली और हज़रत अब्बास ने एक दूसरे को, अल्लाह आपका भला करे, इस किस्म की गालियाँ दी हैं, फोश किस्म की बातें जो आम आदमी कर भी नहीं सकता, ये क्या है सहाबा के बारे में। मैंने उनसे कहा कि इब्ने शहाब ज़ोहरी है, खोल करके देखो। तो जैसे हजरत ने हदीसें खोली, असानी देखा, तो हजरत अकदस दामत बरकातुल आलिया तशरीफ़ फरमा थे उनमें, उस सनद के अंदर मौजूद थे, समझ रही है। मैंने आपसे अर्ज़ किया कि हजरत अकदस मौलाना अल्लामा दोस्त मोहम्मद कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये बात की, जब यह कि मुनाजरा उसका हुआ मौली इस्माइल शिया से, तो वहाँ ऐसी हदीसें इसने पेश की, तो हजरत फरमाए इसमें इब्ने शहाब ज़ोहरी है। इसलिए इससे मैं सहाबा पर यह है कि जरा को कबूल नहीं करूँगा, मैं इब्ने शहाब ज़ोहरी को नहीं मानता। तो उससे अल्लाह का भला करिए है कि, और ख़ास तौर पर ज़ाहिर है कि वो अपने मसलक में ताईद कुछ करता है, तो ये बात फिर यह कि हिंदुस्तान में चली गई इधर उधर, लोगों ने फिर हिंदुस्तान के लोगों ने उलमा ने भी कहा कि दोस्त मोहम्मद कुरैशी तो जाहिल किस्म का आदमी है, ये है बहुत सख्त किस्म की अगली बात अल्लामा दोस्त मोहम्मद कुरैशी रहमतुल्लाह। तो हजरत ने बड़ी प्यारी बात की, फरमाया कि कमरे के अंदर बैठ करके किताब लिखना आसान है, मैदान पर जाना मुश्किल है। मैं मैदान पर निकला हुआ हूँ, मेरा वास्ता पड़ा है, और तुम लोग अंदर बैठ बैठ करके किताबें लिखते हो, अंदर बैठ करके किताबें लिखते हो। इसलिए मैंने अर्ज़ किया कि बिल्कुल सही है, सिका है, मोतबर है, लेकिन यह कि जहाँ पर जुरूह सहाबा में, ख़ास तौर पर इसको याद कर लेना इस फ़कीर के जुमले को, जुरूह सहाबा, सहाबा पर जहाँ पर जरा हुआ है, तो उसमें हजरत अकदस मौजूद होता है। इस वजह से मौलाना मोहम्मद नाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसको, उन्होंने भी रहमा बैनहुम में बड़ी अच्छी बात की, उन्होंने कहा इनसे कई दफ़ा कहा गया कि अल्लाह के लिए जो हदीस रसूल हों
उसको अलग बयान कर दो, और जो हिस्सा जहाँ से आप कोई वजाहत करना चाहते या कोई नोटिस उस हदीस के साथ आप वजाहत कर दे कि यह हदीस का हिस्सा नहीं है, लेकिन हजरत इस तरह नहीं किया उन्होंने। खैर, अन इब्न शहाब बिन अबू बकर मोहम्मद इब्न मुस्लिम इब्न उबैदल्लाह इब्न शहाब जुहरी अन उर्वा इब्न ज़ुबैर, हजरत उर्वा के बारे में बात पहले हो चुकी है, हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भांजे हैं, हजरत अस्मा के बेटे हैं, वालिद साहब हजरत ज़ुबैर हैं, ये खुद ताबी है, बड़ा भाई हजरत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर वो सहाबी है। अन आयशा उम्मुल मोमिनीन, अम्मा आयशा पर भी बात होगी, अन्हा क़ालत अव्वल मा बुदिया बिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन अल वहय, या आखिर से मा बुदिया, मा का अल्लाह आपका भला करिए, आप ये करेंगे, मा मौसूल है, बुदिया फ़ेल, मजहूल बिही मुतालिक, रसूलुल्लाह नायब फ़ाइल, और अल्लाह को मिन अल वहय इसके साथ मुतालिक है, ये मौसूल सिले मिल करके मुज़ाफ़ने ले अव्वलों के लिए हो गया, ये मुब्तदा हो गया, अर्रुया सालिहा तो फिनों में ये जुमला उसके लिए ये खबर बनेगा, अर्रुया सालिहा तो मौसूल से बद मिल करके अव्वल माबूद ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन अल वही, वही की सूरत में से सबसे पहली सूरत जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिसकी इब्तिदा हुई, अर्रुया सालिहा तो वो सच्चे और दुरुस्त किस्म के ख्वाब फिनों में जो नींद की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नजर आया करते थे। फकान अल्लाह यरा रोया, आप कोई भी ख्वाब देख नहीं पाते, इल्ला जाअत यह हाल बनेगा, इल्ला जाअत मिसल फलक, मगर हाल ही है मिसल फलक के सुबह, सुबह की रोशनी की तरह वो नमूदार होकर के बिल्कुल सच्चा, सुबह की सफ़ेदी जो होती है सुबह सादिक की, सुबह सादिक आपको पता है, सुबह सादिक जब रोशनी होती है सुबह सादिक की, जहाँ खाना पीना बंद कर देते सहरी में और अजान होती है, सुबह सादिक के बाद यकीनी है कि तुलू आफ्ताब होगा, सुबह सादिक जब नमूदार होता है रोशनी नमूदार होती है तो यकीनी है कि तुलू आफ्ताब। अब ये ख्वाब है, अल्लाह आपका भला करे, ये ख्वाब और इससे इशारा है कि अल्लाह आपका भला करे, आफ्ताब नबूवत तुलू होगा और आफ्ताब नबूवत मोहम्मद रसूलुल्लाह, आप पर वही का मुसलसल सिलसिला जारी होगा, और जब आफ्ताब की और सूरज की जब रोशनी नमूदार होती है तो इस वक्त भी आप देख लेना, चाँद अब भी मौजूद है, चाँद और तारे अब भी मौजूद हैं, लेकिन यह कि सूरज की रोशनी में अल्लाह आपका भला करे, क्या है सूरज की रोशनी में कोई भी नज़र नहीं आता, जाहिर है कि बड़े लाइट की रोशनी में छोटी लाइटों की रोशनी कहाँ नज़र आएगी, तो जो तारे हैं वो मौजूद हैं अपनी जगह पर, अब दिन को भी तारे होते हैं और दिन को भी चांद होता है, लेकिन यह कि सूरज की रोशनी में वो नज़र नहीं आते। सारे अनबिया वो तारों में छोटे भी हैं बड़े भी हैं, सारे अनबिया तारे और चांद हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सूरज है, जब सूरज तुलू हो गया तो अब मसला ये हो गया, अल्लाह आपका भला करे, सब की नबूवतें छुप गई, सब की शरीयतें छुप गई, अनबिया बिल्कुल अपनी जगह पर, उनकी नबूवत भी बाकी है, उनकी आसमानी किताबों को भी हम मानते हैं, लेकिन अब शरीयत की रोशनी आ गई, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की रोशनी आ गई, अब अमल इसी पर होगा। या अगर ये समझ में ना आ जाए, जैसे कि जहाँ पर कोई बड़ा जलसा होता है उस जलसे में अल्लाह आपका भला करे, चलते चलते छोटे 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 खतीब आते हैं, उसके बाद आखिरी खतीब सबसे आखिर में आता, आखिरी पीरियड उसी का होता है, बस अब आखिरी पीरियड मोहम्मद रसूलुल्लाह का है, क़यामत तक कोई और नबी नहीं आएगा, समझे, तबारक अल्लज़ी जअल फ़ी समाई बुरूजा व जअल फ़ीहा सिराजन व क़मरन मुनीरा। इसमें भी मुफस्सिरीन यही लिखते हैं कि सारे अनबिया वो तारे हैं और चांद हैं, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह चूँकि सूरज है और सूरज की रोशनी में अल्लाह आपका भला करिए कि बाकी रोशनियाँ गायब हो जाती है, वो नज़र नहीं आती। अव्वल माबूदिया बिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन अल वहय अर्रुया सालिहातु फिन्नौम में। मौलाना ये रोया का सिलसिला जो शुरू हुआ, आपको नबूवत कब मिली, एक ये है कि आपकी उम्र 8 रबीउल अव्वल को अल्लाह आपका भला करिए कि 40 साल आपकी उम्र हो गई, 8 रबीउल अव्वल को आपको नबूवत मिली, जैसे इब्ने अब्दुल बर रहमतुल्लाह का कौल है, अंदलुसी रहमतुल्लाह अलैह। दूसरा कौल यह है कि नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 17 रमज़ान को, लेकिन 17 रमज़ान को आपकी उम्र फिर यह कि इसके बाद रबीउल सानी जुमादलूला जुमादासानी रजब शाबान रमज़ान 6 महीने और आ जाते हैं, तो 40 साल और 6 महीने ऊपर 40 साल 6 महीने, जबकि आम मशहूर यह है कि 40 साल की उम्र में आपको नबूवत मिली, 40 साल आपकी ज़िंदगी आपकी उम्र जो बनती है चूँकि रबीउल अव्वल में आपकी पैदाइश है, तो रबीउल अव्वल के 8 रबीउल अव्वल को आपके 40 साल पूरे होते हैं,
इस वजह से इब्ने अब्दुल बर ने कहा कि 40 साल में सिलसिला शुरू हुआ, नबुव्वत का सिलसिला, वही का सिलसिला 40 साल से शुरू हुआ। लेकिन मशहूर यह है कि नहीं, रमज़ान में, और रमज़ान में तो फिर ये कि 6 महीने 40 साल से ऊपर होते हैं, 6 महीने तो 40 साल से ऊपर होते हैं। इसलिए कि मैंने अर्ज़ किया कि रबीउल सानी, जुमादुल उला, जुमादा सानिया, रजब, शाबान, रमज़ान, ये 6 महीने बढ़ जाते हैं। दोनों में तत्बीक दी है मौलाना, कोई झगड़े की बात नहीं है। रबीउल अव्वल 8 तारीख को रबीउल अव्वल, यहाँ से रोया सालिहा लगातार शुरू हो गए, और रोया सालिहा ख़ुद वही है, जैसे कि अव्वल माबुदिय भी मिनल वही अर्रोया सालिहा तो फिन नौम, मिल गया, ये मबादियात वही है। और असल वही जो आप पर जो शुरू हो गई, ये मबादियात वही है, असल वही जो शुरू हुई वो 17 रमज़ान को, लिहाजा दोनों बातें अपनी जगह पर ठीक है। और मबदा उससे युलहक़ भी, मबादियात को भी असल शे के साथ मुलहक़ करते, तो इसलिए रोया सालिहा को भी नबुव्वत कहा गया है, वही उनको कहा गया। दोनों में तदबीक आपकी समझ में आ गई कि सिलसिला रोया सालिहा का शुरू हुआ, ये भी वही है, ये 8 रबीउल अव्वल से 40 साल आपके पूरे हो गए, और 6 महीने में फिर 6 महीने उसके बाद रमज़ान, 17 रमज़ान को मुस्तकिल वही, तो वो मबदउल वही है, लेकिन उनको वही कहा गया, वो मबादियात वही है, और असल वही रमज़ान में शुरू हुई, उसको भी वही कहा गया। एक दूसरा, आप परेशान ना हो, दूसरे जवाब वो ये कि रोया सालिहा की हैसियत वही की है, वही है गैर मतलू, मिनल वही, वही है गैर मतलू, वही है खफी, और वही है जली जो शुरू हुआ वो 17 रमज़ान को शुरू हुआ। लिहाजा अब इसमें दोनों कौलों में बिल्कुल मुताबकत हो जाती है, दोनों में किसी किस्म का कोई टक्कर नहीं है। आप लोग नाराज़ तो नहीं है? अव्वल हुमा बुदिया बिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनल वही अर्रुया सालिहा तो फिन्नों में, सबसे पहले वही के अकसाम में से जिससे आपकी ज़ात को इब्तिदा हुई, अर्रुया सालिहा तो फिन्नों में, वो सच्चे ख्वाब व दुरुस्त ख्वाब फिन्नों में, नींद की हालत में आते हैं, फ़कान अल्लाह यारा रोया इल्ला जात मिसल फलक के सुबह, आप कोई ख्वाब देख नहीं पाते मगर हाल ये है कि जात मिसल फलक के सुबह, सुबह की रोशनी की तरह, जैसे कि सुबह की रोशनी खुशखबरी देती है, इसके बाद तुलू आफ्ताब होगा। यहाँ पर भी इसी तरीके अब रोया सालिहा बता रहे थे कि इसके बाद नबुव्वत का यह कि चाँद, और नबुव्वत का यह कि सूरज व तुलू होगा। फ़कान अल्लाह यरा रोया इल्ला जात मिसल फलक के सुबह सुम्मा हुब्बिब इलैहिल खला, फिर आगे आएगा सूरज, फिर जाकर के गुरूब भी होता है ना, बोलो, सूरज जाकर के गुरूब होता है, तो यह नबुव्वत का सिलसिला ख़त्म हो गया, समझ रही है कि चंद दिनों के लिए होगा, आगे इंशाल्लाह आप पढ़ेंगे। आपने देखा जहाँ यह हदीस खतीब ये कि ख़त्म हो जाती है, फहमी अल वहयो, फिर वही दरमियाँ में मुंकते हो गया, फिर गर्म, फिर सिलसिला वही का गर्म हो गया, व तताबा, फिर लगातार शुरू हो गया। ए जी, लिहाजा ये सूरज गुरूब होने वाला नहीं है, समझ रही है कि नहीं, पूरी दुनिया में रोशनी फैला करके पहुँच करके फिर यह है कि गुरूब हो। फ़कान अला यरा रोया इल्ला जात मिसल फलक के सुबह सुम्मा हुब्बिब इलैहिल खला, ये सुम्मा तराखी ज़मान के लिए नहीं है, ये सिर्फ ताकीब ज़िक्री में है, ये ताकीब ज़िक्री है मौलाना, समझते हैं क्या है कुरान में, देखा आपने, पढ़ा नहीं पढ़ा? समझते हैं, जहाँ अल्लाह आपका भला करे, आप पर वही का तज़किरा करते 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 फिर फरमाए, सुम्मा तेना मूसल किताब तमामन अल्लज़ी अहसन व तफ़सीलन लिकुल शय, सुम्मा तेना मूसल किताब तमाम, वो सुम्मा ताकीब ज़िक्री के लिए, कोई तराखी ज़मान नहीं, मूसा का ज़माना तो मुकदम है, किसको समझ में आ गया, मूसा का ज़माना मुकदम है जी। सुम्मा तेना मूसल किताब तमामन अल्लज़ी अहसन व तफ़सीलन लिकुल शय, और बहुत सी मिसालें कुरान में है, ये सुम्मा ताकीब ज़िक्री के लिए, सुम्मा हुब्बिब इलैहिल खला, फिर तन्हाई आपको महबूब बना दी गई, तन्हाई को आपके सामने महबूब बनाया गया, तन्हाई, ये हुब्बिब अल खला नाइब फाइल हो गया, फाइल कौन है, असल यह कि हब्बबल्लाहु इलैहि अल खला, नाइब फाइल तो ये हो गया, फाइल अल्लाह है, हब्बबल्लाहु इलैहि अल खला,
अल्लाह ने तन्हाई को आपके लिए महबूब करार दिया, अल्लाह ने तन्हाई को अपने लिए आपके महबूब के लिए महबूब करार दिया। तन्हाई क्या मौलाना? तन्हाई होगी मुताला करोगे मज़े से, तन्हाई होगी मज़े से अल्लाह अल्लाह करोगे, तन्हाई होगी कुरान आपको खूब समझ में आएगा, हदीस भी समझ में आएगी और साथियों में शुरू हो जाओगे तो फिर अल्लाह आपको भला करे, गीबत ही गीबत शुरू होगी और क्या। इसलिए मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह का ये जुमला मशहूर है उलमा में, समझे कि खलवत और तन्हाई वो ठेकरे को भी हीरा बना देता है, और जलवत और लोदों वलों के साथ मिलना कि मेरा नाम हो जाए, पब्लिसिटी हो जाए, तशहीर हो जाए, और सोसाइटी मेरी बढ़ जाए, समझे, लोगों से मिलना जुलना, उसमें हीरा आदमी भी जा करके वो ठेकरा बन जाता है और ज़ाय हो जाता है। है मौलाना, खला वाली ज़िंदगी में, तन्हाई वाली ज़िंदगी में जो मज़ा है ना वो क्या है? सुम्मा हुब्बिब इलैल खला, यानी मैंने अर्ज़ किया कि सुम्मा हब्बब अल्लाह इलैल खला, आपके लिए अल्लाह पाक ने खला को पसंद किया, महबूब बना दिया आपकी निगाहों में। वकान यखलू बिग़ार हिरा, और ग़ार हिरा में जा कर के तन्हाई इख्तियार करते थे। ग़ार हिरा को क्यों इख्तियार किया? उसकी बुनियादी वजह यह है कि मौलाना, पहली बात यह है कि आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब वो भी इसमें इबादत करते थे, वो भी इसमें इबादत करते थे, तो ये पुराना सा माबद इबादत गाह। दूसरी सूरत यह है कि मौलाना, माबदुल अनबिया ये भी आता है कि बाद अनबिया ने यहाँ इबादत की है, माबदुल अनबिया है उस बुनियाद पर। तीसरा यह है कि जब आप यहाँ से निकल जाते तो आपको अल्लाह ताला ले जाए, जब आप जाएंगे मीना की तरफ जाएंगे, उल्टे हाथ पर जबल नूर आएगा, उल्टे हाथ पर आप 3 मील के फासिले पर, 3 मील के फासिले पर जबल नूर आएगा, और इस जबल नूर में इसके ऊपर अल्लाह का भला कर, यह ग़ार हिरा है। यहाँ से ग़ार हिरा से वहाँ से आप काबतुल्लाह को खूब देख सकते थे। ग़ार हिरा में अल्लाह का भला करें, आदमी उसमें खड़ा भी हो सकता है और एक आदमी मज़े से सो भी सकता है उसमें, और वहाँ से काबतुल्लाह, काबतुल्लाह की ज़ियारत भी करते थे। आपको पता है इबादत करना, तन्हाई इख्तियार करना, फिर काबतुल्लाह को देखना ही ज़ियारत है, ये मुस्तकिल इबादत है। ज़ियारत करना काबतुल्लाह के ये भी इबादत है। तो वकान यखलु बिग़ार हिरा, और आप खलवत इख्तियार करते थे, तन्हाई इख्तियार करते थे ग़ार हिरा में। फ़यतहन्नसु फ़ीह, बस उसमें इबादत करते थे। अल्लयालिय ज़वातिल ज़वातिल अदद, गिनी चुने मादूद रातें, क़बल अन यंज़ी इला अहली, घर वालों के पास लौटने से पहले पहले। वह यह तज़व्वुदु लिज़ालिक, और इसके लिए तोशे भी आप ले जाते थे। यतहन्नसो का तर्जमा हज़रत ने कर दिया अत्तअब्बुद। मौलाना यतहन्नसो तफ़ाउल ये असल में हिनस से है, हिनस कहते गुनाह को, और तफ़ाउल का एक तफ़ाउल की एक खसूसियत यह है कि सलब माखज़, तो असल माखज़ इसका हिनस, हिनस का माना गुनाह के, हिनस का माना गुनाह के। अब तफ़ाउल में ले गए, फ़यतहन्नसुफ़ी का माना यह है कि गुनाह का सलब होता था और गुनाह को छोड़ा जाता था, और गुनाह का सलब, गुनाह को तर्क करना, गुनाह को छोड़ना, ये अल्लाह की रज़ा के लिए होता है, और अल्लाह की रज़ा के लिए जो गुनाह को छोड़ता है यही तो इबादत है। इसलिए हजरत ने तर्जमा कर दिया तहन्नुस का, वह हो तअब्बुद। किसको समझ में आ गया? नहीं जी, फ़यतहन्नसुफ़ी व तअब्बुदुल्लयाली ज़वातिल अदद क़बल अन यंज़ी इला अहली। नज़ा यंज़ो का माना खींचने के आते हैं, यहाँ पर यह है शौक, शौक का होना, समझे भैजन, लोग इसमें यानी शौक से लौटना अपने घर वालों के पास, इसलिए बता कबल अन यंज़ी इला अहली का तर्जमा कर दिया अहल वालों के पास लौटने से पहले पहले। वह यह तज़व्वुदु लिज़ालिका, आप अपने इस सफ़र के लिए और इस इबादत के लिए आप तोशे भी ले जाते थे। सुम्मा यरजू इला खदीजा, फिर आप हजरत खदीजा के पास वापस आते थे। फ़य तज़व्वुदु लिमिस्लिहा, अब ग़ारे हिरा में आप इबादत क्या करते थे? ये तअब्बुद इबादत किस मज़हब पर करते थे? तो पहला मसला यह है कि अल्लाह आपका भला करे, बाद लोगों ने कहा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के शरीयत के मुताबिक, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुताबिक, मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुताबिक, ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुताबिक ला अलतायिन किसी कोई भी मज़हब नहीं। छठा यह कि तमाम मज़ाहब के आप ताबे थे, किसी भी मज़हब से हो शरीयतों के आप पाबंद थे। इमाम गज़ाली ने सातवां लिखा, उन्होंने कहा कि सिर्फ़ जा कर के यतफक्करु फ़ी ज़ातिल्लाहि व फ़ी सिफ़ातिही, अल्लाह की ज़ात और सिफ़ात में
تفکر کرتے تھے. نشستم با فراغ دل بفکر دوست در خلوت ہزاراں بار بہتر است زی بے جان عبادت. محبوب کی فکر میں چند گھڑیاں بیٹھ جانا ہزاروں رکعت نفل سے بھی بہتر ہے. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. نشستم با فراغ دل بفكر دوست در خلوات هزار بار بهتر است زی بجان عبادت. تمہارے یہ جو مردہ قسم کی نفلیں ہیں ان سے تو اللہ کے ذات اور صفات میں غور فکر کرنا پانچ منٹ یہ بھی کافی ہے, ان سے زیادہ قیمت ہی ہے, سمجھتا ہے. اور جب آدمی تفکر کرتے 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 کہ پھر صوفیہ پھر مست ہوتے ہیں, سمجھے. ذوق دیدار فزون شد بسر بام بیا اے دلارام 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 بیا. تنہائی میں تیرے انتظار میں بیٹھا ہوں, سمجھے, شوق بڑھ گیا, چھت پہ چڑھ گیا, ہم تیرا انتظار کرا, اب تو آ جا, اب تو آ جا, اب تو آ جا, اب تو آ جا. ذوق دیدار فزون شد بسر بام بیا اے دلارام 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 بیا. اب سن لینا, برداشت کر لینا, ابھی سن لینا. چند باشی کی بنا میں تو چنی مشہور ہے, چند باشی کی بنا میں تو چنی مشہور ہے اے نکو نام نکو نام نکو نام بیا. جب اللہ اللہ کرتے ہیں تو ہماری ساری فکریں اور پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں. آپ کا نام اور اسم اتنا خوبصورت ہے, واہ مسمہ کتنا خوبصورت ہوگا. ذرا اپنی جھلک تو دکھا دو, اے کمال کیا مولوی صاحب نے. اسم جب اتنا خوبصورت ہے تو مسمہ کیسے ہوگا. اور آپ ظاہرے کے دور حدیث پڑھ رہے ہیں, اسم اور مسمہ کا فرق تو آپ کو معلوم ہوگا, سمجھ رہی ہوں کہ ہے کمال کیا مولوی صاحب. چون تو باشی کی بنا میں تو چنی مشہور ہے اے نکو نام نکو نام نکو نام بیا. ہے سبحان اللہ, چھوڑو حالت خراب ہو جائے گی مولوی صاحب. تو فرماتے ہیں کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام یا نوح علیہ الصلوۃ والسلام یا موسیٰ علیہ السلام یا عیسیٰ علیہ السلام, سمجھ رہی ہے کہ نہیں, یا لا علت تعین کسی شریعت کے پابند, یا کہ جس بھی شریعت پر آپ عمل کریں, یا اللہ تعالیٰ کے ذات اور صفات میں غور فکر کر رہے تھے, یا مراقبہ کر کے مراقبہ کے ساتھ آپ اللہ کا بھلا کریے کہ کیا ہے, ذکر الہی بھی فرماتے تھے. بس یہ ہے کہ یہ آٹھ دس کولے ہیں اللہ آپ کا بھلا کرے, کوئی معلوم نہیں ہے. سب کا نتیجہ یہی ہے کہ کوئی معلوم نہیں. فَيَتَحَنَّسُ فِيهِ وَتَعْبُدُ اللَّيَالِ زَوَاتِلَ قَبْلَ أَنْ يَنْزِلَ عَلَيْهِ. گھر والوں کے پاس لوٹنے سے پہلے پہلے یہاں عبادت کرتے تھے غار حرا میں. وَيَتَزَوَّدُ لِذَالِكَ, اور اس کے لیے توشے بھی لے جاتا تھا. ثُمَّ يَرْجِعُ إِلَى خَدِيجَةَ, پھر واپس خدیجہ کی طرف تشریف لاتے. فَيَتَزَوَّدُ لِمِثْلِهَا, اور اتنے لِمِثْلِ تِلْكَ اللَّيَالِ, اتنے آٹھ دس راتوں کے لیے, پانچ راتوں کے لیے. اچھا یہ کتنا آپ نے مراقبہ کیا, کتنا؟ تو بعض روایت میں آتا ہے کہ ایک مہینہ, بعض روایت میں, اور بعض کمزور روایت میں آتا ہے کہ ایک چلہ آپ نے اس طرح کیا. لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ چلے کا جو ہے نا, یعنی روایت تو کوئی حدیث نہیں ہے کہ چلہ والی روایت تو ہے, لیکن مرجو روایت ہے, کمزور روایت ہے. لیکن ویسے چلہ حدیث میں چلہ کی خصوصیات تو ہے. چالیس دن مثلا تکبیر اولیٰ کا کوئی یہ کہ اہتمام کرے اس کے لیے جو ثواب, اور دیگر موسیٰ علیہ السلام کی چلے, وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً وَوَعَدْنَا مُوسَىٰ ثَلَاثِينَ لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً. سونا نہیں نعمت اللہ, بچا زیادہ کھا کر کے سوتے ہو کیا؟ اور عرب لوگ مولانا ذکر کرتے ہیں لیل کا, لیکن مراد اس سے دن ہی ہوتے ہیں, رات دن دونوں. تو اس لیے لیالی سے مراد یہ ہے کہ رات دن, آٹھ دن کے لیے, دس دن کے لیے, راتیں بھی وہی, دن بھی وہی, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. اور ویسے بھی راتوں میں محبوبوں سے وصال جو ہوتا ہے وہ راتوں کو ہوتا ہے, رات میں جو پھر جو توجہ ہوتی ہے وہ کیا کہنا. اس لیے اس کا تذکرہ کر دیا. حتی جاء الحق, یہاں تک کہ وہی آ گئی آپ کے پاس. وہ فی غار حرا, مولانا اس غار حرا سے جیسے نکلا سامنے ایک میدان تھا,
इस मैदान पर जो है ना जिब्रील अलैहिस्सलाम आ गए, फजाउल मलक हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आ गए, अल मलक मुअर्रफ बिल्लाम हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और अल असरफ बिल्लाम अल अहद आद जिब्रील है। फ़काल अकरा पढ़ लो, फ़काल का फ़काल आपने फरमाया, फ़कुल तो मैंने कहा कि मां ना बिकारी मैं पढ़ा हुआ नहीं। मौलाना इकरा ये अमर तकलीफी नहीं है, अमर तलखीनी है। एक आदमी पढ़ा नहीं है उसको कहते पढ़ाओ पढ़ो सुनाओ तो पढ़ा नहीं है तो कैसे ये तकलीफी मालाएं उठा के। आपको जैसे मैं कह दूँ कि यूसी को मुलाफी वाला देखू सुनाओ ये अमर अमर तकलीफी है। और दूसरा अमर तलकीनी आपसे कहूँ कि जब मैं पढ़ा देता हूँ आपको सुन लेना, ये अमर तकलीफी नहीं है अमर तलकीनी है। बोलो ये अमर तकलीफी नहीं है बल्कि क्या अमर तलकीनी है। बच्चे को तलकीन करते बच्चों पढ़ लो, मैं जैसे आपको पढ़ाऊँगा इसी तरह पढ़ लो, समझ रही है कि नहीं। अब ये कि इकरा ये जिब्रील का कौल है या वही का हिस्सा है, ये जिब्रील का कौल इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक खलक अल-इंसान मिलक इकरा ये जिब्रील का कौल है या ये कि जिब्रील की हैसियत लाउड स्पीकर की होती है। जिब्रील कहते हैं इकरा लेकिन इकरा अल्लाह की तरफ से है, समझे। दोनों इहतमाल है, एक ये है कि ये जिब्रील का कौल, लेकिन सही कौल मुहद्दिसीन का ये है कि नहीं ये भी वही है मतलू है, वही है मतलू है अल्लाह का कौल है। जिब्रील उसको नकल करा इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, लेकिन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह समझा कि जिब्रील का अपना कौल है और जिब्रील मुझसे यह कि फरमाइश कर रहा है पढ़ने की। फ़काल अकरा फ़कुल तुमान अबिकारी मैंने कहा कि मैं पढ़ा हुआ नहीं मैं पढ़ नहीं सकता, फ़ख़दनी फ़गतनी आपने मुझे पकड़ लिया, फ़गतनी ऐसा फरमाते हैं कि छोड़ दिया मैंने, फ़कुल तुमा इकरा फ़काल फ़कुल तुमान अबिकारी खाल फ़ख़दनी फ़गतनी आपने मुझे पकड़ लिया बस मुझे दबोचा, हत्ता बलग मिन्नी अलजहदो अलजहदो दोनों का माना ताकत और मुशक्क़त के, हत्ता बलग मिन्नी अलजहदो अलजहदो यहाँ तक कि मेरी ताकत जहदी जहदी व जहदी मेरी ताकत अपनी इंतहा को पहुँच गई, मेरी ताकत अपनी इंतहा को, इसको फाइल बनाया समझे, हत्ता बलग मिन्नी जहदी अलजहदो अलजहदो जहदी व जहदी मेरी ताकत अपनी इंतहा को पहुँच गई। ठीक है इतना दबोचा कि मेरे अंदर मजीद ताकत रही नहीं, इतना दबोचा हो गया मौलाना। एक दूसरा हत्ता बलग मिन्नी अलजहदा अलजहदा हत्ता बलग मिन्नी अलजहदा अलजहदा मनसूब पड़ा समझे। अब हो गया अल्लाह का भला करिए है कि बलग की ज़मीर का मर्जा होगा गत, हत्ता बलग हादल गत तो यहाँ तक कि ये दबोचना पहुँचा मिन्नी मुझसे जहदी व जुहदी मेरी ताकत के इंतहा को, ये दबोचना इसका दबोचना मेरी ताकत के इंतहा को पहुँच गया, इतना दबोचा। ठीक है तीसरी सूरत बलग की ज़मीर का मर्जा फरिश्त है, हत्ता बलग हत्ता बलगल मलकों यहाँ तक कि फरिश्ते पहुँचा मिन्नी जहदी, हत्ता बलगल मलकों मिन्नी मेरे जानिब से जुहदहू जहदहू अपनी ताकत के इंतहा को, फरिश्ते अपनी ताकत के इंतहा को, जिब्रील की ताकत भी ख़त्म हो गई, टैट रहा ना इस्ता पता जगह जेने दा पुत्र पहला फाइल बना दो, हत्ता बलग मिन्नी अलजहदो अलजहदो ताकत और मुशक्क़त दोनों का माना जीम के जम्मे के साथ हो या फतह के साथ हो, यहाँ तक कि मुझसे और वो अलिफ लाम मुज़ाफ़ ने लेके बजे फाइल बना दे उसको, यहाँ तक कि मेरी मुझसे मेरी ताकत इंतहा को पहुँच गई, यहाँ तक कि यह कि मुझसे मेरी ताकत इंतहा को पहुँच गई, मज़ीद मेरी ताकत रही नहीं मज़ीद में काबिल मुशक्क़त भी नहीं रहा। हो गया मौलाना एक दूसरा हत्ता बलगल गत्तो हत्ता हुआ ज़मीर का मर्जा बलग ज़मीर हुआ निकालेंगे गल हत्ता बलग हादल गत्तो यहाँ तक कि ये दबोचना आपका हत्ता बलग मिन्नी ये दबोचना पहुँच गया मुझसे अलजहद मुशक्क़त की इंतहा को और ताकत की इंतहा को, समझते। तीसरी सूरत हत्ता बलग मिन्नी अलजहदो मबलगहू
इसको फाइल बनाओ, मफूल मौजूब निकालो। हत्ता बलगा मिन्नी अलजुहदु मबलगहू, यहाँ तक कि मेरी ताकत और मशक्क़त अपने इंतहा को पहुँच गई। वो पहले में भी आ गया ये, लेकिन मबलगहू निकालो तब भी कोई मसला नहीं। अब यह कि मसला आप एक ये भी कह दें, हत्ता बलगल मलकों, यहाँ तक कि फरिश्ते पहुँचा, जुहदहू जहदहू अपनी ताकत को इंतहा को, अपनी ताकत की इंतहा को और अपनी मशक्क़त की इंतहा को, जिब्रील अपनी ताकत और मशक्क़त की इंतहा, बलग की ज़मीर जिब्रील की तरफ रहे, तो जिब्रील कैसे थक गया, जिब्रील कैसे थक गया। जिब्रील तो वो है कि जिसने सद्दूम को एक पर उठाया। तो अब जवाब सुन लो, जवाब यह है कि जिब्रील जब इंसानी शक्ल में आता है, इंसानी शक्ल में, तो फिर अब इंसानी लवाजमात उसके लिए होंगे, और नबी भी मामूली नहीं होता, एक नबी में 4000 इंसानों की ताकत होता है। आसानी से इसको ऐसे दबाओगे, इसको ऐसे दबाओगे, लेकिन पठान को दबाओ ना, वो है जो इस दफ़ा कोई तकड़ा आदमी आप लोगों में कोई नहीं है, समझते हैं, ख्याल कर लेना मौलाना। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम अगर ये कह दें कि हत्ता बलगल मलकु, यहाँ तक कि फरिश्ते पहुँचा मेरी जानिब से, जुहदहू जहदहू अपनी ताकत और अपनी मशक्क़त के इंतहा को, फरिश्ते को भी तकलीफ़ हो गई, तो मीनार्स के वह इंसानी शक्ल में आ गया, तो होता है। ये तीन मरतबा दबोचा, पहला दबोचना इस बात की तरफ इशारा था कि कुरेश आपसे बाइकाट करेंगे, अहले मक्का बाइकाट करेंगे। दूसरा दबोचना इशारा था अज़ियतों की तरफ के अहले मक्का आपको अज़ियतें और तकलीफ़ें देंगे। तीसरा दबोचना इशारा था कि आप हिजरत करेंगे, मक्के को छोड़ करके मदीने की तरफ चले जाएंगे। ये गत्तात सलासा की हिकमत है जी। फ़कुल फ़कान फ़कुल फ़गतनी, मुझे पकड़ लिया और मुझे दबोचा, हत्ता बलग मिन्नी अलजुहदो और अलजहदो, यहाँ तक कि मेरी मशक्क़त और यह कि मेरी ताकत अपनी इंतहा को पहुँच गई। हत्ता बलगा मिन्नी, हत्ता बलगा हादल गत मिन्नी जहदी व जुहदी, यहाँ तक ये दबोचना मेरी ताकत की इंतहा को पहुँचा और यह कि मेरी मशक्क़त के इंतहा को पहुँचा। या हत्ता बलगल जिब्रीलो, यहाँ तक कि जिब्रील पहुँचा मुझसे, जहदहू अपनी ताकत और मशक्क़त के इंतहा को पहुँचा। सुम्मा अरसलनी, फिर मुझे छोड़ा, फिर मुझे छोड़ा, फ़काल अकर फ़कुल तुमाना बिकारी फ़ाखदनी फ़गत तनी सानी सदा अत्ता बलगम इनजहदो अलजहदा सुमार सलनी फ़काल अकर फ़कुल तुमाना बिकारी खाल फ़ाखदनी फ़गत तनी असाली सदा सुमार सलनी फ़काल अकर बिस्मी रब्बी कल लदी खलक, पढ़ लो इकरा बिस्मी रब्बी कल मुतबर्रिक बिस्मी रब्बी कल लदी खलक, अल्लाह के नाम से अल्लाह के नाम की इस्तेआनत से यकी किरात शुरू कर दो, अल्लदी खलक जिसने पैदा कर दिया, खलकल इंसान इकरा बिस्मी रब्बी कल लदी। रब उसको कहते हैं जो अपने महबूब को तदरीजन तदरीजन, जैसे देखो सुम्मा खलकना नुतफत अलकतन फखलकना अलकत मुज़गतन फखलकना मुज़गत इज़ामन फकसौना लिज़ाम लमा, ये रब है। रब वो होता है कि अपने मरबूब को तदरीजन तदरीजन आहिस्ते आहिस्ते कमाल तक पहुँचा दे, ये रब होता है। हर चीज़ में छोटा सा बीज होता है, बीज को अल्लाह को फाड़ देता है, ज़मीन को भी फाड़ देता है, निहाल भी निकालता है, बड़ा आस्ते आस्ते बढ़ते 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 वो तनावर किस्म का दरख्त बन जाता है। जनेदा पुत्रिया, अरे कुछ पल पड़ा नहीं पड़ा, ये रब होता है। इशारा था कि जी आपको भी यहाँ से रूहानियत के आला दर्जे कमाल तक आपको पहुँचाएँगे, रूहानियत के आला दर्जा और कमाल तक आपको, ये रब। अल्लज़ी खलक़ल इंसान मिन अलक़, इंसान को बस्ता खून में से, गोश्त के लोथड़े में से, बस्ता खून से पैदा कर दे, इसमें भी रब है। जो रब इंसान को कमाल तक पहुंचा देता है वो रूहानी तौर पर भी आपको कमाल तक पहुँच। इकरा व रब्बुकल अकरम, पढ़ ले कि तेरा उस्ताद ये कि अकरम है, तो अकरम है, शागिर्द करीम है, निसाब कुरान करीम है, लाने वाला जिब्रील करीम है, समझ रही में है कि नहीं। उस्ताद अकरम है, शागिर्द रसूल करीम है, कुरान निसाब क्या है, कुरान करीम है, जिब्रील लाने वाला वो भी जिब्रील अमीन और जिब्रील करीम है। ये करम ही करम, फ़रजा बिहा, इन पांच आयतों को लेकर के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस हो गए, यरजुफ़ इस हाल में यरजुफ़ फुआदुहु, आपका दिल ये कि फड़क रहा था और आपके दिल हरकत कर रहा था, फ़दखल अला खदीजा बिन्त खुवैलिदिन, हज़रत खदीजा बिन्त खुवैलिद के पास, हज़रत खदीजा सरदार कुरेश में से ये भी थी, समझ शरीफ में है कि नहीं है, और खुशी और बिन कलाब, वहाँ जा कर के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इनका नसब भी मिलता है। हज़रत खदीजा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले दो निकाह कर चुके थे, एक ये कि अल्लाह का भला करे अबू हालस से,
अबू हाला इबन ज़ुरारा अत्तैमी, अबू हाला इबन ज़ुरारा अत्तैमी से निकाह हुआ, दो बच्चे हो गए, हाला और अल्लाह को भला कर हिंद, दोनों बेटे थे। अबू हाला से निकाह हुआ, अबू हाला बिन ज़ुरारा अत्तैमी, उनकी वफ़ात के बाद फिर आपने अतीक़ इब्ने आयज़ अल-मखज़ूमी, अतीक़ इब्ने आयज़ अल-मखज़ूमी से निकाह किया और उनसे एक बेटी हुई, उस बेटी का नाम हिंद था, हिंद, पहले हिंद बेटा, हाला और हिंद। वो अबू हाला बिन ज़ुरारा तैमी से दो बेटे और फिर अतीक़ इब्ने आयज़ अल-मखज़ूमी से एक बेटी, उनका भी इंतकाल हो गया 40 साल की उम्र में या 42 या 44 साल की उम्र में। अम्मा जी ने प्यारे मोहम्मद से निकाह किया। अम्मा जी को बहुत से लोगों ने पैगाम भेजा लेकिन अम्मा जी ने किसी का पैगाम कबूल नहीं किया, हज़रत को ख़ुद पेशकश की। हज़रत की उम्र 25 साल थी, हज़रत की उम्र 25 साल थी, समझे। इसलिए मौली साहब ये देखे कि नबूवत के इब्तदाई दिनों में, मुसीबतों में, परेशानियों में इस खातून ने, दिलेर खातून ने मोहम्मद रसूलुल्लाह के हाथ किस तरह बटाए। अम्मा जी ने कितना हाथ बटा दिए। फरज अब या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फुआद फदखल अला खदीजा बिन्त खुवैलिद फकाल ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, मुझे कंबल उड़ा दो, कंबल उड़ा दो। अब यह कि पहले आया कि वही आप पर आती थी, वही में सख्त पसीना आता था और यहाँ आपको यह कि सर्दी लगी, कंबल डाल दो, कंबल डाल दो, मेरे इश्कार समझे नहीं समझे। वला कद रायतु यंज़िलु अलैहिल वहयु फिल यौम शदीदिल बर्द फयफसिमु अनहु व इन जबीनहु लयतफसद अरका, पसीना आता था, शदीद सर्दी में गर्मी यह लगती थी और यहाँ आपको इतनी सर्दी लगी, इन आयत को लेकर के वापस आ गए, कहा कि कम्बल उड़ा दो, कम्बल उड़ा दो, कम्बल उड़ा दो। इश्काल समझ में आ गया, जवाब यह कि कोई इश्काल नहीं, तेरा दिमाग ख़राब। नुज़ूल वही के वक़्त वो सूरत थी, यहाँ तो वही नाजिल हो गई, कहाँ, गारे हिरा में, और वहाँ से चल कर के आप इधर आ गए, घबराहट की वजह से आपको सर्दी लगी। 3 मीले यानी 4-5 किलोमीटर रहे पैदल चल कर के आप आए। ऐ नुज़ूल वही के वक़्त तो इसी तरह गर्मी, बोलो, ऐ नुज़ूल वही के वक़्त गर्मी, लेकिन यहाँ तो आप वहाँ से फिर घबराहट कर चल चल करके आप 4-5 किलोमीटर के बाद पहुँचे, यहाँ सर्दी लगी, महल अलग अलग है। वो ऐने नुज़ूल वही के वक़्त पर महमूल है, पहली वाली रिवायत, और ये तो बाद का है, 4-5 किलोमीटर के बाद आ गए। कुछ पता पड़ गया, एक दूसरा मसला ये कि जी आदमी को बुखार होता है, पसीना भी आता है और थोड़ी सी हवा चलती है, सख्त सर्दी भी लगती है। ये तो हमने खुद आजमाया है, लेकिन आपको हम क्या कर सकते हैं। आपने जब यह है कि नस्वार का डब्बा लिया है तो फिर उसको कौन समझाएगा, पठान को, आपने देखा नहीं देखा, आदमी को जब बुखार होता है पसीना भी आता है, सख्त पसीना भी आता है, बदन गर्म है, लेकिन इसी में आदमी लरजदा भी है। अब या अल्लाह इस कौम को कौन समझा, यही सूरत थी जी। फ़काल ज़म्मिलू ने ज़म्मिल, अम्मा खदीजा के बारे में तो कहना चाहिए था ज़म्मिलू ने, तो घर के जो दीगर ख़वादिम, जो ख़ादिमात और ग़ुलाम जो कुछ थे, उन सब के एतबार से कहा ज़म्मिलू ने, जमो मुज़क्कर का सीगा कहा। एक दूसरी सूरत यह है कि मौलाना अरब लोग यह है कि अहले ख़िदमत को और अब महबूब लोगों को मुज़क्कर के जमा सीगे से नकल करते हैं, चाहे वो मुअन्नस भी हो, अपने अहलो अयाल को मुज़क्कर के सीगों से ताबीर करते हैं, महबूब ख़ानदान को। इज़ रआ नारन फ़क़ाल लिअहलिहिम कुसु इन्नी आनस्तु नारा फ़क़ाल लिअहलिहि उमकुसी, नहीं है उमकुसु, फ़क़ाल ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी फ़ज़म्मलू हत्ता ज़हबा नुर्रौ, यहाँ तक कि खौफ आपसे यह कि टल गया, चला गया,
فقال لخدیجت، آپ نے حضرت خدیجہ سے کہا، اس حال میں کہ وقت اخبرا الخبر، آپ نے یہ کہ اپنی پوری خبروں کو بتا دی، وہ اخبرا، یہ جملہ حالیہ بنے گا، کوفی کے مذہب کے مطابق قد نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، بصرین کیا ولا بد من قد ظاہرتن او مقدرتن وقد اخبرہا، سمجھ رہی ہیں، ہم لوگ کوفی ہیں، وقد اخبرہ الخبر، خبر آپ نے دے دی حضرت خدیجہ کو، پوری خبر بتا دی، قال کا مقول آ گیا، فقال آپ نے فرمایا خدیجہ سے، واللہ لقد خشیت علی نفسی، میں نے اپنی ذات پر، یہ کہ اپنی جان پر مجھے ڈر ہو گیا، کس چیز کا، خشیت کا مفول، لقد خشیت علی نفسی الموت، مجھے موت کا اندیشہ ہو گیا، مجھے اپنے نفس پر، یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ موت کا اندیشہ ہو گیا، لقد خشیت علی نفسی الجنون، ایسی کیفیت ہوگی کہ خدا نہ کرے کہیں پر یہ کہ میں، اللہ آپ کا بھلا کریے کہ مجنون نہ بن جاؤں، لقد خشیت علی نفسی الجنون، لقد خشیت علی نفسی الموت، لقد خشیت علی نفسی ثقل الوحی، وحی کی ثقالت کو، لقد خشیت علی نفسی، اپنے نفس پر ثقل الوحی ہے، وحی کی ثقالت کا اندیشہ ہو گیا کہ میں اس کو اٹھا سکوں گا یا نہیں اٹھا سکوں گا، لقد خشیت علی نفسی القتل، کہ کہیں قتل نہ ہو جاؤں، سمجھتا ہے، لقد خشیت علی نفسی عدم الطاقت، لقد خشیت علی نفسی عدم الطاقت، کہ میں اس کی طاقت نہیں رکھ سکتا، یہ ساری صورتیں، فقال خدیجہ، تو حضرت خدیجہ نے فرمایا، کلا ارتدی ام مانتا لے، جس پریشانی پر آپ ہیں اس پریشانی کو چھوڑ دو، آپ اس سے بعد آ جاؤ، واللہ ما یخزیک اللہ ابدا، اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی رسوا نہیں کریں گے، ہلاکت تو اپنی جگہ پر ہے، پہلے رسوائی ہوتی ہے پھر ہلاک، اللہ رسوائی نہیں کریں گے آپ کو، اس لیے کہ رفع عام کے کام آپ کر رہے ہیں، انک اللہ تسیل الرحمٰ، آپ رشتوں کو جوڑ دیتے، وصل ہے یسل ہو، رشتوں کو جوڑ، ٹوٹے ہوئے رشتوں کو آپ جوڑ دیتے، وہ تحمل و کل لنا سے، لوگوں کے بوجھ آپ اٹھا دیتے، جو لوگ قرضوں کے نیچے دبے ہوئے ہیں ان کے قرضہ، مقروض لوگوں کے قرض آپ ادا کرتے ہیں، وہ تحمل و کل المقروضین، کل المدیونین، مدیونین کی یہ کہ بوجھ کو آپ اٹھاتے ہیں، ان کا قرضہ یہ کہ آپ ادا کر کے دیتے ہیں، اور آسان اس کا آپ سمجھو، وہ تقسیب المعدومہ، اور نادار کو اور ہلاک شدہ کو، نادار کو، نادار کو یا کو نیست کو اور نابود کو، معدوم تو نیست، نیست اور نابود کو، نیست اور نابود کو، نیست اور نابود کو یہ کہ آپ کمائی پر لگا لیتے ہیں، آپ اس کو کماتے ہیں، نیست اور نابود کو آپ کمائی بناتے ہیں، آپ اس کو، خیال کر لینا مولانا، یہ مر رہا تھا بھوکا، یہ بھوکا مر رہا تھا، میں نے اس کو کھلایا پلایا، اس کو زندہ رکھا، یہ نیست اور نابود تھا، یہ معدوم تھا، مرنے کے قریب تھا، میں نے اس کو کمایا، یعنی میں نے اس کو کھلایا اور اس کی کمائی بنا دی، جیسے کوئی چیز میں خریدتا ہوں، میری ملکیت بنتی ہے، گویا کہ یہ میرا، اللہ آپ کا بھلا کہ ملک بن گیا، میں کاسب بن گیا، یہ میرا مقصود بن گیا، یہ بالکل آسان اس کا وہ ہے، تقسیب المعدوم، نیست اور نابود کو، نادار کو، غریب کو اور فقیر کو آپ اپنی کمائی بنا دیتے ہیں، کمائی بنا دیتے ہیں مانا اس کو کھلا پلا کر کے، گویا کہ یہ تیرا ہو گیا، یہ مرنے سے بچ گیا، بولو، گویا کہ یہ تیرا ہو گیا، یہ مرنے سے یہ کہ بچ گیا، یہ اس کے سب سے آسان وہ سلسلہ ہے۔ دوسرا، وہ تقسیب للمعدوم، یہ منصوب بنزل خافظ ہے، معدوم الحال کے لیے، معدوم الحال جس کے پاس یہ کہ کچھ بھی نہیں ہے، معدوم الحال اس کے لیے آپ کماتے ہیں، وہ تقسیب للمعدوم، معدوم المال کے لیے، معدوم الحال کے لیے، معدوم المال اور معدوم الحال کے لیے آپ کماتے ہیں، یہ دو، یہ آسان ہو گیا مولانا۔ تیسرا، تیسرا، وہ تقسیب المعدوم المال المعدوم، معدوم مال کو آپ کماتے ہیں، جو معدوم مال جو کسی کو نہیں ملتا آپ اس کو کما کر کے حاصل کرتے، پھر غریبوں کو دیتے ہیں، کیا عرض کر رہا ہوں، اب المعدوم کے لیے موصوف ہم نے موصوف نکالا، وہ تقسیب المال المعدوم، مال معدوم کو آپ کماتے ہیں، مال معدوم، جو مال معدوم ہے ملنے والی نہیں ہے، اس کو کما کر کے حاصل کرتے، پھر غریبوں کو دیتے ہیں،
व तकसिबुल माल अल मादुमा, जरा बसे पढ़ा फिर पढ़ो, व तुकसिबुल माल अल मादुमा, बोलो अब व तुकसिबुल माल अल मादुमा, माले मादूम को आप कमाते, अब इफ़ाल से उसी तरह माना होगा, व तुकसिबुल माल अल मादुमा। अब आ जाओ, समझदा, अब आ जाओ, निकालो एक और मौसूफ, व तकसिबुर रजुला, व तकसिबुर रजुला अल मादूम अल माले, इजाफत लफ्जी होगी, अल मादूम की इजाफत होगी अल माल की तरफ, मौसूफ निकाला, व तकसिबुर रजुला आप कमाते हैं उस बंदे को, अल मादूम अल माले जो मादूम अल माल है, आप कमाते हैं उस बंदे को जो मादूमुल माल है, उसको आप अपना बनाते हैं, उसको कमाते हैं उसको अपना बनाते हैं, इसी में को व तुकसिबुर रजुल अल मादूमुल माले, व तुकसिबुर रजुल अल मादूमुल माले, माना वही होगा इफ़ाल से, समझते हैं। और इसी का एक माना और है, व तुकसिबुर रजुल अल मादूमुल माले, और मादूमुल माल आदमी को कमाई पर लगाते हैं, कमाई वाला बना देते हैं, कमाई पर लगाते हैं, तकसिबुल मादूमा, नादार और नेस्त और नाबूद इंसान को आप कमाते हैं, माना यह कि अल्लाह आपका भला करिए कि कमा करके उसको बचाते हैं, गोया कि वो आपकी कमाई बन गई, वो तो मर रहा था नेस्त नाबूद था, यह आसान। दूसरा तकसिबु लिल मादूमे, मादूमुल माल के लिए, मादूमुल हाल के लिए आप कमाते हैं, दो। तीसरा मुजरद से तकसिबुल मालल मादूम, आप माल मादूम को कमाते हैं, जो माल मादूम है उसको कमा करके गरीबों को देते हैं। चौथा व तुकसिबुल मालल मादूम, यह भी इफ़ाल से माल मादूम को कमा करके आप फ़कीरों को देते हैं। पाँचवा तकसिबुर रजुल अल मादूम, अब मौसूफ निकाला, तकसिबुर रजुल अल मादूम अल माल, अल मादूम अल माल आप कमाते हैं उस शख्स को जो कि मादूम अल माल है, उसको कमाते हैं, उसको अपनी कमाई बनाते हैं, एहसान करते करते कमा करके देते, गोया कि वो तेरा बन गया। और वह तुकसिब अर रजुल अल मादूम अल माल, यहाँ भी वही होगा। छठा और एक व तुकसिब का मान अर्ज किया, व तुकसिब अर रजुल अल माल अल मादूम अल माल अल मादूम अल मादूम अल माल, कि आप उस शख्स को जो कि मादूम अल माल है उसको कमाई पर लगाते हैं। चलिएगा, ये सब आएंगे, जितना लिखोगे कारी हनीफ नंबर देगा। व तकर ज़ैफ़ मेहमान नवाजी करते, व तुईन अला नवाब अल हक़, और नागहानी नाइब मुसीबतें और आफतें, एमरजेंसी ये कि तूफ़ान है, बाद बारान है, सैलाब है, समझे भेजें, इस पर यह है कि लोगों की मदद करते। फ़न तलगत भी खदीजा, तो हज़रत खदीजा लेकर के आपको लेकर के चली गई। मैंने टाइम ज़्यादा लिया ना, हाँ कितना हो गया, हाँ